दोस्तों, मैं रत्नेश आपका स्वागत करता हूं हमारी कंपनी स्मार्ट प्लस टेक्नोलॉजी में। दोस्तों, आज हम आपके सामने एक ऐसा यूनिक डिवाइस लेके आए हैं जिस डिवाइस को हम बोलते हैं इको 5। इको 5 की मदद से आप अपने घर, गोदाम, दुकान को सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इको 5 से अपना 12 सेंसर कनेक्ट कर सकते हो। जैसे ही आपके 12 सेंसर इस डिवाइस से कनेक्ट हो जाते, कोई भी अगर एक सेंसर एक्टिव होता है, डिवाइस इमीडिएटली वहां पे सायरन बजेगा, कॉल आ जाएगा, आपको 5 नंबरों पे SMS आ जाएगा, जिसका आज हम आपके सामने लाइव डेमो करके दिखाएंगे। साथ में हम आपको अपने दूसरे डिवाइस जो होते हैं शटर से रिलेटेड, जिसको हम बोलते हैं शटर नॉन GSM, सिंगल शटर, मल्टी शटर, इनका भी आपको हम लास्ट में थोड़ा सा इंट्रो दे देंगे। अब हम आपको दिखाते हैं हमारे इको 5 का लाइव डेमो करके। ये होते हैं हमारे जो इससे हम सेंसर अभी कनेक्ट करेंगे, इनको बोलते हैं हम अटैचमेंट सेंसर। ये होता है हमारा मोशन सेंसर। मोशन सेंसर एक ऐसा डिवाइस होता है, जैसे कि सपोज करो कि आपके घर में ऐसा कोई रूम है जहां पे आपको वहां पे ऐसी सिक्योरिटी देनी है कि अगर कोई बंदा रूम में इंटर करता है या कहीं से भी गेट से, छत से इंटर करता है और आपको वहां पे एक अलर्ट आ जाए और आपको इमीडिएटली वहां पे सायरन बजने लगे, तो आपको वहां पे कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको इमोशन सेंसर वहां पे आसानी से इंस्टॉल कर देना है। जैसे ही डिवाइस आप एक्टिव कर देते हैं, अगर उस रूम में कोई भी बंदा इंटर करता है, आपको 5 नंबरों पे कॉल आ जाएगा, SMS आ जाएगा, एकदम हैवी अलार्म बजने लगेगा। ये होता है हमारा डोर अटैचमेंट। डोर अटैचमेंट आसानी से अपने घर के विंडो, डोर में आसानी से इसको इंस्टॉल कर दीजिए। अगर बंदा उस गेट, उस विंडो से इंटर होता है और आपका डिवाइस एक्टिव मोड में, तो आसानी से आपको 5 नंबरों पे कॉल आ जाएगा, SMS आ जाएगा, एकदम हैवी अलार्म बजेगा। इसको हम बोलते हैं गैस लीकेज सेंसर। गैस लीकेज सेंसर अगर आपके यहाँ पे कहीं से भी सिलेंडर से या कहीं से भी, सपोज करो कि आपने चूल्हा है और वहाँ पे कोई जो चूल्हे की जो नॉब आती है वो कट गई और वहां पे गैस लीकेज होने लगी, अगर आपने ये डिवाइस को इंस्टॉल किया है तो ये आसानी से उस गैस को लीकेज को पकड़ लेगा और आपको वहां पे एकदम हैवी अलार्म बजेगा और आपको 5 नंबर पे कॉल SMS आ जाएगा। ये होता है हमारा फायर सेंसर। फायर सेंसर जो एक ऐसा डिवाइस होता है, सपोज करो कि आपकी मेडिकल शॉप है, कपड़ों की शॉप है, ऐसी कोई शॉप है, अगर वहां पे आग लग जाती है और वहां पे अगर ऐसा कोई टेम्परेचर स्मोक आता है, तो ये डिवाइस उसको गैस कर लेता है और आप आसानी से आपको 5 नंबर पे कॉल SMS कर देगा, जिससे आपके वहां पे आग लगने से दुर्घटना को आप उसको रोक सकते हो। तो अब हम आपको एक लाइव डेमो करके दिखाएंगे हमारे इको 5 का कि इको 5 कैसे वर्क करता है। दोस्तों, इको 5 के साथ हमने एक रिमोट देते हैं। डिवाइस की सबसे अच्छी खासियत बातें होती है कि डिवाइस रिमोट से पूरा कंट्रोल कर सकते हो। साथ में इस डिवाइस की रिमोट की फीचर होने के कारण आप इसमें इमरजेंसी के केस में भी इसको यूज कर सकते हो। इमरजेंसी किसी भी टाइप की हो सकती है। सपोज करो कि दोस्तों आपके यहाँ पे कोई पेशेंट है, रात को उसको आपकी नीड है, अभी हमारे घर के सभी मेंबर रात में सो रहे हैं और उसको सडनली कोई ऐसी तकलीफ हो जाती है, अगर आपने उस डिवाइस को एक्टिव करके रखा है, आपने उनको बोलना है कि ये रिमोट अपने पास रखिए, रात को अगर आपको इमरजेंसी का कोई भी ऐसा कुछ होता है तो आपको इस बटन को प्रेस कर देना है, हमें कॉल आ जाएगा, साथ में घर में एक लाउड सायरन बजेगा। सपोज करो कि मैंने ये वाला बटन प्रेस किया, जैसे ही मैं ये बटन प्रेस करूंगा, एकदम हैवी अलार्म, आप देख रहे हैं एकदम हैवी अलार्म बजने लगा और मेरा ये नंबर इस डिवाइस से रजिस्टर्ड है। जैसे ही एक्टिव होगा डिवाइस, ये देखिए मुझे सिक्योरिटी डिवाइस के नाम से मेरा सेव नंबर, ये मेरे पास कॉल आ गया। कॉल को अटेंड करके आपको बंद प्रेस कर देना है। जैसे आप बंद प्रेस करेंगे, डिवाइस अपना डीएक्टिव हो जाता है। इस डिवाइस को डीएक्टिव कर आप रिमोट की मदद से भी कर सकते हैं। तो ये होता है इमरजेंसी का केस। सपोज करो कि अगर दुकान में कोई रॉबरी करने के उद्देश्य से आता है, जैसे पहले बैंकों में अपने मूवियों में देखा होगा, तो हम क्या करते हैं, मूवियों में देखा था कि हम यहाँ पे वहाँ के जो कर्मचारी वर्ग होते वहाँ पे बटन प्रेस करने की कोशिश करते थे ताकि वहां पे एकदम हैवी अलार्म बजने लगे। तो ये डिवाइस वो वाले फीचर्स को, सिक्योरिटी फीचर को प्रोवाइड कराता है। अब एक हमारा जो दूसरा हमने अटैचमेंट यहाँ पे इंस्टॉल करके रखा है दोस्तों, इसको जो मैंने आपको बताया था ऑलरेडी, ये होता है हमारा डोर अटैचमेंट। डोर अटैचमेंट, सपोज करो कि आपने किसी विंडो में या किसी गेट में लगा रखा है, आप घर से बाहर जाते हैं, आपने डिवाइस को एक्टिव कर देना है। जैसी डिवाइस एक्टिव होता है, आपके पास एक SMS आएगा, डिवाइस हैज बीन एक्टिवेटेड। डिवाइस हैज बीन एक्टिवेट। अब हमारा क्या, डिवाइस एक्टिव मोड में है। अब हम घर से बाहर गए, कोई भी बंदा, सपोज करो ये मेरे बालकनी का गेट है, बालकनी से चढ़ के अंदर आ रहा है और उसने गेट को खोला। जैसे बंदा गेट को खोलेगा, ये देखिए दोस्तों एकदम हैवी अलार्म, एकदम हैवी अलार्म आस पड़ोस सबको सुनाई देगा और आपको यहाँ पे एक मैसेज आएगा, डिवाइस एक्टिवेट। ये हमारा देखिए दोस्तों कॉल आना स्टार्ट हो गया सिक्योरिटी डिवाइस से। हमें कॉल अटेंड करके इसको बंद कर देना है। बंद करने के लिए प्रेस कर देना है और ये डिवाइस अपना बंद हो गया। जो भी यूजर इस डिवाइस को बंद करेगा, इसमें 5 नंबर इसमें रजिस्टर्ड होते हैं, हमें आपको इसकी मोबाइल ऐप प्रोवाइड कराएंगे। मोबाइल ऐप के थ्रू ये पूरा डिवाइस ऑपरेट होता है। ये आ जाएगा डिवाइस डीएक्टिव बाय यूजर 1, क्योंकि मैं यूजर 1, मेरा नंबर यूजर 1 के रूप में रजिस्टर्ड है,
ये देखिए दोस्तों हमारा डिवाइस बताता है कि किस यूजर ने इस डिवाइस को डीएक्टिव किया है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा ना डोर अटैचमेंट का मैंने आपको डेमो करके दिखाया। अब मैं आपको दूसरे अटैचमेंट का भी लाइव डेमो करके दिखाते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, मैं अभी सबसे पहले क्या करूँगा, डिवाइस को एक्टिव मोड में डालूंगा। जैसे मैं डिवाइस को एक्टिव मोड डालूंगा 2 बीप की आवाज़ आएगी, साथ में एक मैसेज आएगा डिवाइस एक्टिवेटेड का। जैसे आपके पास मैसेज आ गया, देखिए डिवाइस एक्टिव बाय R1। R1 मीन्स ए रिमोट। इस डिवाइस से हम ना 2 रिमोट, कोई से भी 2 रिमोट कनेक्ट कर सकते हैं। तो अभी मैंने अपना एक रिमोट इस डिवाइस से कनेक्ट करके रखा हुआ है। अब मेरा वो रूम आप देख रहे हैं, एक दूसरा रूम है, वहां पे मैंने कहा मोशन सेंसर का मैंने आपको बताया था, मोशन सेंसर लगा रखा है वहां उस रूम में। अब सपोज करो कि ये रूम है मेरा और ये मेरी देख रहे हैं आप रूम में ना सीढ़ियां हैं, सीढ़ियों से कोई बंदा ऊपर से आ रहा है और मैंने वहां पे ना मोशन सेंसर लगा। सपोज करो मैं सीढ़ियों से वहां पे आया, जैसे ही मैं इस रूम में इंटर हुआ मैंने एक मोशन सेंसर यहाँ पे रखा हुआ है। जैसे ही मोशन सेंसर के पास से मैं गुजरा और ये देखिए यहाँ पे एक रेड सिग्नल आएगा। ये मोशन सेंसर आपको ऐसी 3 फीट की ऊंचाई पे लगाना है और आपने देखा दोस्तों ये मेरा कॉल आना स्टार्ट हो गया। जैसे ही मैं रूम में इंटर हुआ मैंने यहाँ पे मोशन सेंसर रखा हुआ था, ये देखिए दोस्तों कॉल आना, वहाँ पे अलार्म बजने लगा है पूरे घर में। अटेंड करके आपको इसको बंद प्रेस कर देंगे तो ये डिवाइस हमारा बंद हो जाएगा। तो ये होता है हमारा, देखिए दोस्तों मोशन सेंसर का डेमो। मोशन सेंसर एक काफ़ी अच्छा सेंसर में होता है, जिससे अपना घर में इस टाइप की सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकते हैं कि कहीं से भी बंदा इंटर होता है तो आसानी से एकदम उसको आप पकड़ सकते हो, एकदम हैवी अलार्म बजा सकते हो। अब हम आपको एक ना दूसरे डिवाइस के अटैचमेंट के डेमो करके दिखाते हैं। ये हमारा शटर का डिवाइस है, शटर अटैचमेंट। शटर अटैचमेंट कैसा जैसे है कि एक हमारी शटर में एक डिवाइस ये लगा देना है प्लंजर को, और जैसे ही आपने अपना डिवाइस एक्टिव मोड में डाला 2 बार बीप की आवाज आएगी, एक मैसेज आ जाएगा डिवाइस एक्टिवेटेड। ये देखिए दोस्तों मैसेज आ गया। अब मैंने रात को अपनी शटर क्लोज कर दी है और मैं क्लोज करके घर से बाहर चला गया हूँ शॉप से। अब सपोज करो कि रात को कोई बंदा कैसे चोरी करता है, चोरी शटर की करने के लिए वो ना रॉड फंसाता है और शटर को उठाने की कोशिश करता है। अगर उसने 2 इंच भी शटर उठाया, जैसे ही शटर उठता है इमीडिएटली प्लंजर ऊपर उठ जाएगा इमीडिएटली, और तुरंत आपके पास सामने एकदम हैवी अलार्म बजेगा। आपको पता चल जाएगा कि शटर उठी है, जोन 1 हैज बीन एक्टिवेटेड, साथ में कॉल आना और साथ में हमारा मैसेज आता है जोन 5 मतलब शटर से हमारा डिवाइस कनेक्टेड था जोन 5 से। ये हमारा कॉल आ गया, ये हमने बंद प्रेस करी और ये हमने डिवाइस को बंद कर दिया। दोस्तों आपने गौर किया होगा कि इस डिवाइस से हमें ये भी पता चलता है कि कौन सा डिवाइस एक्टिव हो रहा है। ये जोन 1 से कनेक्टेड था इसलिए हमें मैसेज आया था जोन 1 हैज बीन एक्टिव। ये डिवाइस हमारा जोन 5 से कनेक्टेड था, यानी टोटल 12 अटैचमेंट कनेक्ट कर सकते हो। ये जोन 5 से कनेक्ट था इसलिए हमें पता चला जोन 5 मतलब कि शटर का डिवाइस अटैच था हमारा, यानी कि हमारी शटर से कोई बंदा एंटर हुआ है। तो ये हमारा शटर का डिवाइस होता है जो आसानी से किसी भी शटर में, छोटी शटर बड़ी शटर कहीं पे भी आसानी से इंस्टॉल हो जाता है 2 नट बोल्ट की मदद से। तो ये हमारा शटर का अटैचमेंट हो जाता है। अब मैं आपको डेमो करके दिखाऊंगा हमारे फायर सेंसर का। जी हाँ दोस्तों, फायर सेंसर की मदद से आप अपने घर में होने वाली आग से लगने वाली दुर्घटनाओं को कंट्रोल कर सकते हैं, आसानी से बिल्कुल कंट्रोल कर सकते हैं, जिसका हम आपको लाइव डेमो करके दिखाएंगे। अभी मैं क्या कर दिया, मैंने यहाँ पे इस डिवाइस को अपने एक्टिव मोड में डाल देता हूँ, और जैसे ही मैं अपनी एक्टिव मोड में डाला और मेरे पास एक SMS आ गया है, और मैंने इसके लिए यहाँ पे एक आग का, और लगातार अगर हमारे यहाँ पे ये देखिए दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे डिवाइस भी बीप कर रहा है इजराइल लाइट, और मेरे पास कॉल आ गया जोन 2 से कनेक्टेड था। ये देखिए दोस्तों कॉल आ गया, ये बीप की आवाज इसमें भी आ रही है, और मैं इसको बंद कर देता हूँ। और ये देखिए दोस्तों इसमें भी एक बीप की आवाज आती है, इससे पता चल जाता है फायर सेंसर अपना एक्टिव हो चुका है। फायर सेंसर एक्टिव जो होता है हमारा, जो फायर सेंसर डिवाइस, वो एक जब हमारा एक टेम्परेचर एक लगातार, जब हमारे फायर सेंसर को एक धुआं लगातार प्रोवाइड होता है तो ऑटोमेटिकली डिवाइस एक्टिव हो जाता है फायर सेंसर। तो इसको हम फायर सेंसर को की मदद से
होने वाली जो दुर्घटना होती है फायर की, वो आसानी से इसको आप कंट्रोल कर सकते हो। तो ये हो जाता हमारा फायर सेंसर का। अब हम आपको डेमो करके दिखाएंगे हमारे अदर डिवाइसेस का, जिसको हम बोलते हैं गैस लीकेज सेंसर। दोस्तों सपोज करो कि आपके घर में जहाँ पे किचन है, आपने गैस सेंसर लगा रखा है। जो आजकल के स्मार्ट होम होते हैं वहाँ पे ना जनरली आज के काफ़ी डिमांडिंग डिवाइस है ये, क्योंकि आजकल काफ़ी सारी ऐसी दुर्घटनाएं हो जाती है। अगर हमने एक दुर्घटना को भी कंट्रोल कर लिया ना इस डिवाइस से, तो समझ लेना उस डिवाइस से हमारे कितनी सारी सिक्योरिटी हम प्रोवाइड करा देते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि गैस लीकेज सेंसर कैसे वर्क करता है। ये मेरा एक लाइटर है जिसमें एलपीजी गैस है, तो इसका मैं आपको एक डेमो करके दिखाता हूँ एलपीजी गैस का। ये देखिए, मैं अब क्या करूँगा कि मैंने इस डिवाइस को एक्टिव यहाँ से कर दिया है। एक्टिव मोड में आ गया डिवाइस। मेरे पास एक एसएमएस आएगा, डिवाइस हैज बीन एक्टिवेटेड, ये मैसेज आ गया। अभी ये गैस लीकेज सेंसर वहाँ पे लगा हुआ है किचन में, और वहाँ पे गैस सपोज करो कि कहीं से भी निकल रही है, गैस खुली छोड़ गई या फिर कहीं से भी, और मैंने इस लाइटर को यहाँ से मैं गैस उसको दे रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मेरी गैस इसको प्रोवाइड हुई और ये तुरंत एक्टिव हो गया। और ये देखिए मेरे पास मैसेज आ गया और एक कॉल आ गया। मैसेज आया जोन 3 हैज बीन एक्टिवेटेड, एक देखिए कॉल आ गया। इसको आप चाहो तो रिमोट से भी बंद कर सकते हो दोस्तों। ये देखिए, इस बार मैं आपको रिमोट से बंद करके दिखाता हूँ, और ये आसानी से रिमोट से डीएक्टिव हो जाता है और ये डिवाइस आसानी से बंद हो जाता है। तो इसको डिवाइस की मदद से दोस्तों आप घर, दुकान और गोदाम सभी जगह सिक्योरिटी प्रोवाइड करा सकते हैं, क्योंकि इस डिवाइस से ना 12 अटैचमेंट कनेक्ट कर सकते हो दोस्तों। 12 अटैचमेंट में जैसे आपके गेट के हो जाते हैं कुछ अटैचमेंट, आपने शटर के डाल दिए, कुछ फायर डाल दिए, कुछ मोशन सेंसर डाल दिए, तो आसानी से इससे आप 12 अटैचमेंट कनेक्ट करके आप इससे सिक्योरिटी प्रोवाइड करा सकते हो। और हमारे जो सेपरेट डिवाइसेस होते हैं, जैसे किसी को एक अगर सेपरेट शटर के लिए ही चाहिए तो आप हमसे कॉन्टैक्ट करके, स्पेशली फॉर शटर के लिए हमारे होता है शटर नॉन जीएसएम, जिसमें केवल हुटर बसता है। ये होता है हमारा मल्टी शटर। मल्टी शटर एक ऐसा डिवाइस होता है जो आपके एक साथ कई शटरों को प्रोवाइड कराता है। जैसे इससे आप 5 अटैचमेंट कनेक्ट कर सकते हो, इससे आप 12 कनेक्ट कर सकते हो, इससे आप 5 शटर के अटैचमेंट कनेक्ट कर सकते हो। हमारे पास सिंगल शटर, ये होता है हमारे स्पेशल फॉर डोर के लिए। सिंगल डोर जीएसएम, मल्टी डोर जीएसएम आते हैं हमारे, तो ये स्पेशल फॉर डोर के लिए होते हैं। हमारे जो अदर सिक्योरिटी के डिवाइसेस होते हैं, जैसे कि हमारे ये एक डिवाइस होता है लेडीज़ के लिए फॉर स्पेशली, तो इसको हम बोलते हैं लेडीज सेफ्टी। लेडीज सेफ्टी डिवाइस क्या होता है दोस्तों कि इस डिवाइस की वो आप एज अ टॉर्च के रूप में तो देख ही रहे हैं, ये जो टॉर्च है, मगर ये एज अ सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कराता है। कैसे कि सपोज करो कि किसी ने भी किसी में अटैक टाइप का करने की कोशिश की, तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे एक बटन प्रेस करना है, ऑन कर देना है इसको। जैसे आप इस डिवाइस को यहाँ से ऑन करेंगे और ये बटन आपने यहाँ से दबाएंगे, तो ये एकदम तेज हैवी करंट वहाँ पे क्रिएट करेगा, जो आपको एक काफ़ी ह्यूज अमाउंट में देख रहे हैं दोस्तों। इसको हम बोलते हैं लेडीज सेफ्टी डिवाइस। इसी में हमारा होता है गार्ड स्टिक, ये हमारे गार्ड के लिए होता है, थोड़ा दूर से जानवरों को भगाने के लिए, और अगर आपको कोई अचानक से अटैक करता है तो उससे हम वही डिवाइस ये होता है। तो इस डिवाइस को भी हम यहाँ से ऑन कर देना है, और जैसे आप ऑन करते हैं तो एक फ्यूज आप देख रहे हैं, काफ़ी पावरफुल झटका सामने वाले को आप दे सकते हैं। इसी में हमारा एक छोटा होता है पॉकेट के लिए, पॉकेट स्टेन गन होता है, तो सेम वैसा ही हमारा ये डिवाइस वर्क करता है। यहाँ से हम इसको ऑन कर देंगे, रेड बटन चलेगा, तो इस टाइप से ये डिवाइस वर्क करते हैं। तो इस टाइप से हमारे ये सारे सिक्योरिटी के डिवाइस तक प्रोवाइड कराते हैं। आप हमसे आसानी से हमारे दिए हुए नंबरों पे कांटेक्ट कीजिए और आज ही हमारे इस बिजनेस के साथ जुड़िए, और अपनी सिक्योरिटी अपने घर में, परिवार में और इस बिजनेस के साथ जुड़ के आप आसानी से एक अच्छी बल्क अमाउंट में आप सिक्योरिटी के बिजनेस हमसे जुड़ के कर सकते हैं। ओके दोस्तों, थैंक यू।